इन 3 चाइनीज गैजेट को देखकर आपकी दुनिया हिल जाएगी। नंबर 1, आपके बाथरूम में यह छोटा सा बैग जरूर होना चाहिए। इसके ऊपर आप शैम्पू डालकर इससे आप अपना सारा मैल निकाल सकते हैं और यह दिखने में बहुत अच्छा है। नंबर 2, इस पर्दे को कहीं भी लगा सकते हैं, किसी भी गेट पर दरवाजा बना सकते हैं। यह काफी सस्ता है और दिखने में बिल्कुल वीआईपी लुक देता है। इस गैजेट को आज ही अपने बाथरूम में लगा लो, आपका सारा सामान इसके अंदर जमा सकते हो। इससे आपके बाथरूम में काफी जगह बन जाएगी। आपको हमारा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।